दमा, एस्थमा, होम रेमेडीज। दमा एक प्रकार की एलर्जी क्रिया है। जब यही क्रिया त्वचा में होती है तब उसे एम्जिमा कहते हैं। जब श्वसन तंत्र में हो तो दमा कहते हैं। कारण दमा ऐसे सूक्ष्म तत्वों से हो सकता है जिन्हें आंखों से देख पाना असंभव है, जैसे पर्दों व दरियों के धूल कणों से, पालतू कुत्तों, बिल्लियों, खरगोश आदि बालदार जानवरों से। कुछ लोग गीले रंगों, वाहनों के धुएं, सिगरेट के धुएं व कुछ औषधियों से भी रोगग्रस्त हो जाते हैं। कुछ तत्व जो श्वसन तंत्र को उत्तेजित करते हैं उनमें एलर्जिक क्रियाएं पैदा कर देते हैं। मौसम के तापमान का परिवर्तन, अत्यधिक शारीरिक श्रम, भावनात्मक उलझने, अत्यधिक हंसी भी दमा का दौरा उत्पन्न कर सकते हैं। चिकित्सा विधि इस प्रकार है। 1.